आज खोलेंगे वॉच। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। क्या चूतिया वॉच है, देखते हैं। कंपनी से प्रीमियम दिख रही है, चलो पता लगा जाएगा। देसी रास्ता। मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? प्रीमियम का मजा। ऐसे में बड़ा सख्त लौंडा हूं, लेकिन यार यहाँ में पिघल गया। कूल तो दिख रहा है, क्या बोलते हो? है तो कूल, तो हम भी कूल, ये भी कूल पहनते हैं। A few moments later. Yeah, boy. उल्टा पहन और कुछ नहीं। लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो।